एक बुद्धिमान उल्लू अक्सर एक नाइटिंगेल की हंसी उड़ाता था, जो रात में गाती थी जब कोई उसे सुन नहीं सकता था। एक रात उल्लू ने नाइटिंगेल का गीत सुना, जो अंधेरे में सभी प्राणियों को शांति प्रदान कर रहा था। उल्लू ने महसूस किया कि नाइटिंगेल की आवाज अकेलेपन में भी खुशी लाती है और हर प्रतिभा का अपना समय और स्थान होता है। नैतिकता यह है कि आपके उपहार तब सबसे चमकते हैं जब आप लीस्ट उम्मीद करते हैं। इस अनुभव के बाद उल्लू ने नाइटिंगेल का सम्मान करना शुरू कर दिया और समझा कि सभी की प्रतिभाएं विशेष होती हैं।